ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਦੋਸਤੋ ਪਿਆਰ ਪ੍ਰੀਤ ਅਤੇ ਖੂਲ ਕਰਕੇ ਵੇਰ ਫਿਰ ਤੋਂ ਤੁਹਾਡਾ ਸਾਡੇ ਚੈਨਲ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਜੁੜ ਗਏ ਹੋ 308 ਦੇ ਨਾਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ 1965 ਦੇ ਵਿੱਚ ਭਾਰਤ ਦੀ ਜੋ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਨਾਲ ਜੰਗ ਹੋਈ ਸੀ ਉਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਡੇ ਕਿੰਨੇ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਫੌਜੀਆ ਨੇ ਸ਼ਹਾਦਤ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕੀਤੀ ਸੀ ਕਿੰਨੇ ਫੌਜੀਆ ਨੇ ਆਪਣੇ ਬਤਨ ਲਈ ਖੂਨ ਡੋਲ੍ਹਿਆ ਸੀ ਤੇ ਆਪਣੀ ਲਈ ਆਪਣੇ ਦੇਸ਼ ਲਈ ਸ਼ਹੀਦੀ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕੀਤੀ ਸੀ ਆਓ ਇਸ ਵੀਡੀਓ ਨੂੰ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਪੂਰੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਹੈ ਵੀਡੀਓ ਜਰੂਰ ਦੇਖਿਓ ਅਗਰ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਹਿੰਦੇ ਹੋ ਭਾਰਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਹਿੰਦੇ ਹੋ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਗਰਮ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਉਸ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਵਾਸੀ ਆ ਜਿੱਥੇ ਸਾਡੇ ਭਾਰਤੀ ਫੌਜ ਦੇ ਸੈਨਿਕ ਆਪਣੀ ਸ਼ਹਾਦਤ ਦੇਣ ਲਈ ਪਿੱਛੇ ਨਹੀਂ ਹਟਦੇ ऐसे योद्धाओं की जिन्होंने अपने प्यारे देश के लिए बिना झेज के अपने प्राण न्यौछावर कर दिए यह कहानी है असीम वीरता की गाथा है अमर बलिदान की यह कथा है एक ऐसे देश की जो संकट में एकजुट हुआ पाकिस्तान ने कच्चे के रण के 50 प्रतिशत हिस्से पर अपना दावा ठोक दिया भारत ने जवाबी कार्रवाई की दोनों ही देशों के बीच सीमा पर कई मुठभेड़े कच्चे के रण में पाकिस्तान ने अपनी नतीजे में नाकाम होकर ऑपरेशन चिप्रोजेट की शुरुआत की अगस्त उन्नीस सौ पैंसठ कश्मीर घाटी पाकिस्तान के हथियार बंद घुसपैठियों के कश्मीर में घुसने की खबर मिली घुसपैठियों का मकसद था राज्य में घबराहट पैदा करना पाकिस्तान अपनी इस हमलावर कार्रवाई को यह शक्ल देना चाहता था कि कश्मीर के लोग भारत के खिलाफ उठ खड़े हुए हैं और इसी बहाने से वो कश्मीर को अपने साथ जोड़ने के लिए अपनी सेना का इस्तेमाल करना चाहता था इस चाल को उसने नाम दिया था ऑपरेशन चक्रॉफर आखिर किस कारण पाकिस्तान ने ये सोचा कि उन्नीस में उसकी जो योजना नाकाम रही वो उन्नीस में सफल हो जाएगी प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री ने ऐसे नाजुक दौर में देश की बात दो संभाली जबकि हाल ही में हमने चीन के साथ एक मुश्किल युद्ध लड़ा था हमारी सेनाएं बदलाव के दौर से गुजर रही थी और हम गंभीर संकट भी झेल रहे थे दूसरी तरफ पाकिस्तान को अमेरिका से बेहद उन्नत हथियार और साजो सामान मिल चुका था लेकिन ये पाकिस्तान की एक बड़ी भूल थी वो ये भूल गया कि किसी देश की असली शक्ति उसके सैनिकों के मनोबल में होती है उसकी मशीनों में नहीं भारतीय सैनिकों ने हमेशा अपने जीवन का बलिदान देकर भी देश की रक्षा की है और तिरंगे के मान को हमेशा कायम रखा है भारत ने पड़ोसी के इस हमले को हल्के तौर पर नहीं लिया प्रधानमंत्री शास्त्री ने शत्रु का मुख जवाब दिया सरबार की नोक पर या एटम बॉम्ब के डर से कोई हमारे देश को झुकाना चाहे दबाना चाहे ये देश हमारा दबने वाला नहीं तो सरकार के नाते हमारा क्या जवाब हो सकता है सिवाय कि हम हथियारों का जवाब हथियारों से दें। ही ऑपरेशन चिप्रोल्टर को जल्द से खत्म करने की योजनाएं बनाई गई ये था पाकिस्तान के कब्जे वाले कश्मीर में मौजूद हाजी बीर बंद जो भारत के उरी और पुंछ के बीच मौजूद था। अगस्त को ऑपरेशन बख्शी की शुरुआत की गई ताकि हाजीबीर बास को अपने नियंत्रण में लिया जा सके वन पैरा के सैनिकों ने मेजर रंजीत दयाल के नेतृत्व में बेहद खराब मौसम और बारिश की परवाह न करते हुए घनघोर अंधेरे में इस खतरनाक पहाड़ की फिसलन भरी ढलानों पर चढ़ाई की ताकि इस दर्रे पर हमला किया जा सके और फिर उन्होंने सफलता पूर्वक हाजीपीर की चोटी पर तिरंगा लहरा दिया मेजर रंजीव दयाल को महावीर चक्र से सम्मानित किया गया क्योंकि उन्होंने बेहद मुश्किल बाधाओं के बावजूद अपना निर्णायक और प्रेरणाप्रद नेतृत्व प्रदान किया था पीर पास पर कब्जा होने से ऑपरेशन की, की हवा निकल गई और शत्रु की योजना धरी की धरी की रह गई। इसके बाद ने अखनूर में एक बड़ा सैनिक हमला कर दिया इसका मकसद था जम्मू और कश्मीर को बाकी भारत से अलग थलग करना अब दोनों देशों के बीच युद्ध छप चुका था इस अवधि वाली मगर जबरदस्त लड़ाई में भारतीय सेना ने अभूतपूर्व शौर्य और बलिदान का प्रदर्शन किया और इन लड़ाइयों ने भारतीय इतिहास में अपना विशिष्ट स्थान बना लिया जम्मू पर पाकिस्तान के हमले के जवाब में भारत ने पूरी पंजाब सीमा पर जबरदस्त हमला शुरू किया भारत का लक्ष्य था लाहौर तक पहुंचना लाहौर तक जाने वाली एक सड़क एक छोटे से बस बर्की से होकर गुजरती है जिसकी जबरदस्त घेराबंदी इन्फेंट्री और टैंकों के जरिए की गई थी 4 सिख के बहादुर सैनिकों ने सेंट्रल इंडिया हॉर्स के आग उगलते टैंकों के साथ मिलकर बरकी पर हमले का नेतृत्व किया यहां जबरदस्त युद्ध हुआ और आखिरकार भारतीय सेना ने जीत हासिल की और बरकी पुलिस स्टेशन पर प्रतीक के रूप में भारतीय तिरंगा फहरा दिया पाकिस्तान जवाबी कार्रवाई के तौर पर भारत के पंजाब में खेमकरण पर हमला कर दिया भारतीय सेना के साहसी सैनिकों ने असल उत्तर की लड़ाई में हमलावरों को मुंह तोड़ जवाब दिया बेहतर अमेरिकी टैंकों वाली पाकिस्तानी सेना को भारतीय इन्फेंट्री और इंजीनियर्स ने एक चक्रव्यूह में फंसा दिया थ्री कैवलरी के टैंकों ने एक हॉर्स शो बनाकर दुश्मनों को घेर लिया और पूरी तरह कुचल दिया इसी युद्ध में दुश्मनों के सौ टैंकों का कब्रिस्तान भी बना पाकिस्तान की सेना ने अपने इतिहास में जो सबसे बड़ी हारें हासिल की है ये उनमें से एक थी। इसी युद्ध में सी.क्यू.एम.एच. अब्दुल हमीद ने शौर्य का सबसे विस्मयकारी परिचय देते हुए केवल रिकॉयलेस गन के जरिए दुश्मनों के कई बैटन टैंक बर्बाद कर दिए जिसका टैंकों से कोई मुकाबला नहीं था भारतीय सेना की सर्वोच्च गौरवशाली परंपरा का पालन कर देश के लिए निस्वार्थ और चरम बलिदान दिया उन्हें परमवीर चक्र से सम्मानित किया गया दुश्मनों को एक बार फिर अपनी ही जमीन पर हार का मुंह देखना था सियालकोट, पाकिस्तान। नामक एक छोटा सा कस्बा दूसरे विश्व युद्ध के बाद सबसे बड़े टैंक युद्ध का गवाह बना यह लड़ाई टैंकों के बीच केवल सौ गज की रेंज में हुई थी भारत की दो सबसे पुरानी रेजिमेंट पूना हॉर्स और हॉर्स ने इस युद्ध में भारत को जीत दिलाई लेफ्टिनेंट कर्नल कर्नलोर ने बड़े सुयोग्य ढंग से अपनी रेजिमेंट पूना हॉर्स का इस युद्ध में आगे रहते हुए नेतृत्व किया और इस लड़ाई में बुरी तरह घायल होने के बावजूद उन्होंने खुद को वहां से इलाज के लिए ले जाए जाने से इनकार किया उन्हें मृत्युपरांत परमवीर चक्र से सम्मानित किया गया डोगराई पाकिस्तान जब युद्ध समाप्ति की ओर बढ़ा तो इसमें बेहद तेजी आ गई और लाहौर की ओर बढ़ते हुए हमारी सेना ने भारत के की इतिहास की सबसे मुश्किल लड़ाइयों में से एक लड़ाई लड़ी। थ्री जाट के बहादुर सैनिकों ने रात में इस शहर पर हमला किया भारी गोलाबारी की परवाह न करते हुए वो घरों में घुसे और 27 घंटे से भी ज्यादा चली आमने सामने की निर्मम लड़ाई लड़ी मुश्किल से मिली ये चीफ कमांडिंग ऑफिसर लेफ्टिनेंट कर्नल नेतृत्व में थ्री ऐतिहासिक हमारे योद्धाओं ने हमारे साहसी हवाई योद्धाओं की सुइयों की मदद से पाकिस्तानी सेना को जहां का तहा रोक दिया भारतीय वायु सेना ने बड़े पराक्रम से युद्ध करते हुए महत्वपूर्ण तो स्थानों पर दुश्मनों के हमले की धार कुंद कर दी उन्होंने अपने से बेहतर पाकिस्तानी विमानों के साथ भीषण युद्ध किया वो शत्रु के मनोबल को पूरी तरह तोड़ने में कामयाब रहे सेना ने भी राष्ट्र के आह्वान पर भरपूर साथ दिया हमारे इन प्रहरियों ने हमारे समुद्रों में अपना फैलाव करने की साजिशों से देश की रक्षा की हिंदू सेना के एंटी एलिजी एयरक्राफ्ट ने अरब सागर को दुश्मनों की पनडुब्बियों से मुक्त कराने में अहम रोल निभाया देश भर के योगदान और दुआओं की बदौलत हमारी सेनाओं को जबरदस्त मनोबल मिला देश के हर क्षेत्र से जुड़े नागरिकों के होठों पर बस एक ही नारा था जय जवान जय किसान ਦੇਸ਼ ਭਾਰ ਦੇ ਨਾਗਰੀਕੋ ਨੇ ਸੇਨਾ ਦਾ ਸਾਥ ਦਿਆ ਪਰ ਪੂਰਾ ਦੇਸ਼ ਇੱਕਤਾ ਕੇ ਸੂਤਰ ਮੇਂ ਬੰਨ ਗਿਆ ਏਸੀ ਕਾਰਗਿਲ ਦਾ ਯੁੱਧ ਜੋ 1965 ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਤੇ ਭਾਰਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋਇਆ ਤੇ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਡੇ ਭਾਰਤੀ ਫੌਜ ਦੇ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਨੇ ਬੜਾ ਡਟ ਕੇ ਮੁਕਾਬਲਾ ਕੀਤਾ ਉਹਨਾਂ ਪਾਕਿਸਤਾਨੀ ਫ੍ਰੀਂਜਰਾਂ ਦਾ ਉਸ ਟਾਈਮ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਕੋਲ 95 ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਤੂਨੀ ਖਤਿਆਰ ਸੀ ਪਰ ਭਾਰਤੀ ਫੌਜਾਂ ਦੇ ਹੌਸਲੇ ਦੇ ਮੂਹਰੇ ਉਹ ਜੋ ਤੋਪਾ ਉਹ ਮਜ਼ਾਈਲਾ ਉਹ ਅਸ ਬੇਅਸਰ ਹੋ ਗਈਆਂ ਜੋ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਡੇ ਉੱਪਰ ਤਾਣੀਆਂ ਸੀ ਸੋ ਉਹਨਾਂ ਸੂਰਬੀਰ ਯੋਧਿਆਂ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸ਼ਹਾਦਤ ਨੂੰ ਕੋਟ ਕੋਟ ਪ੍ਰਣਾਮ ਜਿਹਨਾਂ ਦੇ ਸਾਧਕਾਂ ਸੀ ਆਪਣੇ ਘਰਾਂ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਬੋਲ ਬੈਠਿਆ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ